खैर मकदम है आपका हिमालयन मेल में, जहां मैं आपकी मेज़बान मुनाज़ा कंवल और अभी आपके सामने खबर लेकर आए हैं, जहां पे सेंटर ने इशू करी हुई है एडवाइजरीज स्टेट्स को कफ सिरप डेथ्स पे, जहां पे वो अर्ज कर रहे हैं इसका रैशनल यूज़ बच्चों में। आपको मैं तफसीलन ये बता दूं कि डिनाइंग कंटामिनेशन इन कफ सिरप्स, जहाँ पे जिसकी वजह से रिपोर्टेडली अगर हम देखेंगे 11 बच्चे जो है वो मर गए हैं मध्य प्रदेश और राजस्थान में। वहीं पर गवर्नमेंट ने कल यहाँ पे इशू करी हुई है एडवाइजरीज पूरी स्टेट्स के लिए, सारी स्टेट्स के लिए और यूनियन टेरिटरीज के लिए, जहाँ पे वो अर्ज कर रहे हैं कि रैशनल यूज इन सिरप्स का बच्चों में किया जाए। जहाँ पे अगर हम देखेंगे 9 बच्चे अभी तक बताया जा रहा है कि दे हैव सक्कम्ड टू डेथ इन छिंदवाड़ा मध्य प्रदेश और 2 बच्चे राजस्थान में, जहां पे एक जो है वो भारतपुर और दूसरा इन सिक्कर आफ्टर कंज्यूमिंग काउंटरफीट कफ सिरप इन राजस्थान एंड मध्य प्रदेश। अगर हम यहाँ पे बात करेंगे इवन एज रिपोर्ट्स जो साइट की गई है प्रेजेंस ऑफ डिथाइलिन ग्लाइकोल डीईजी ऑफ इथाइलिन और इथाइलिन ग्लाइकोल ईजी, जो कि लिंक है इंजरी जिसकी वजह से किडनी में असर पड़ सकता है। मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर इन एन ऑफिशियल स्टेटमेंट, उन्होंने अपने ऑफिशियल स्टेटमेंट में बताया है कि उन्होंने क्लैरिफाई करा हुआ है कि कफ सिरप्स जो है दैट वर नॉट कंटामिनेटेड विद द टॉक्सिक केमिकल्स। द क्लैरिफिकेशन इज बेस्ड ऑन एन इन्वेस्टिगेशन, जहाँ पे एक इन्वेस्टिगेशन की गई है जिसमें क्लैरिफाई किया गया कि जॉइंट टीम जो है जिसमें रिप्रेजेंटेटिव्स है नेशनल सेंटर फॉर डिजीज कंट्रोल एनसीडीसी और नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी एनआईवी और सेंट्रल ड्रग स्टैंडर्ड कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन सीडीएससीओ एटसेट्रा। टीम जो है उन्होंने कलेक्ट करे हुए हैं डिफरेंट सैंपल्स कोऑर्डिनेशन में स्टेट अथॉरिटीज़ के साथ, जिसमें सैंपल्स जो है वेरियस कफ सिरप्स के भी है, जिसमें एज पर द टेस्ट रिजल्ट ये देखा गया है कि नन ऑफ द सैंपल कंटेन डाइथिलीन ग्लाइकोल डीईजी और इथाइलिन ग्लाइकोल ईजी। किसी में भी ईजी या डीईजी नहीं पाया गया जो कि कंटेमिनेंट्स है that are known to cause serious kidney injury. मध्य प्रदेश स्टेट फूड और ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन एसएफडीए जो है उन्होंने भी टेस्ट करा हुआ है 3 सैंपल्स को, जहां पे उन्होंने कंफर्म करा हुआ है एब्सेंस ऑफ डीईजी एंड ईजी, ये मिनिस्ट्री का कहना है। फर्दर अगर हम बात करेंगे ब्लड और सीएसएफ सैंपल्स जो है उनको टेस्ट किया गया है बाय एनआईवी पुणे फॉर कॉमन पैथोजेंस। इसमें अगर देखेंगे एक केस जो है वो देखा गया है पॉजिटिव फॉर लेप्टोस्पिरोसिस, सैंपल ऑफ वाटर, entomological vectors and respiratory specimens are under further investigations by NEERI, NIV Pune and other laboratories. ये मिनिस्ट्री का कहना है, जहां पे उन्होंने ये भी बताया है कि पूरी पॉसिबल कॉज जो है, सारे पॉसिबल कॉजेज जो है दैट आर बिहाइंड द रिपोर्टेड केसेस एंड आर बीइंग इन्वेस्टिगेटेड। एडवाइजरी जो इशू करी हुई है सारी स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज को, जहां पे डायरेक्टर जनरल ऑफ हेल्थ सर्विस डीजीएचएस जो है डॉक्टर सुनीता शर्मा, वो अर्ज कर रही है कि आप रैशनल यूज करें कफ सिरप्स का पेडियाट्रिक पॉपुलेशन में, यानी जो बच्चे हैं बच्चों में आप इन कफ सिरप्स का काफ़ी रैशनल इस्तेमाल करें। कफ और कोल्ड मेडिकेशंस नहीं प्रेस्क्राइब करें या डिस्पेंस्ड to children under 2 years, जो बच्चे 2 साल के अंदर हैं उनमें आप ये मेडिकेशंस ना यूज़ करें और इसका आप रैशनल इस्तेमाल करें जो हमारी पेडियाट्रिक पॉपुलेशन है। And most acute cough illness in children are self-limiting and often resolve without pharmacological intervention. This is said by Sharma, and we're adding that cough and cold medications are generally not recommended for aged below 5 years. उनका कहना है कि ये उनमें इस्तेमाल होना चाहिए, it should be used
following careful clinical evaluation with close supervision and strict adherence to appropriate dosing, जहां पे इसका appropriate dose यूज किया जाएगा, shortest effective duration and avoid multiple drug combinations, जहां पे multiple drug combinations होंगी आप उनको avoid करेंगे. DGHS जो है वो urge कर रही है that the need to opt for non-pharmacological measures and including advocate hydration, rest और supportive measures as the first line approach. first line approach पे आप यही चीज़ें करेंगी. और importantly शर्मा ने urge करा हुआ है कि जो भी यहाँ पे health care facilities है और clinical establishments हैं to ensure procurement and dispensing of product manufactured under good manufacturing practices and formulated with pharmaceutical grade excipients. आप दीजिए अपनी मेज़बान मुनाज़ा कमल को इजाज़त फॉर हिमालयन मेल.